हेलो एवरीवन, सो स्वागत है आपका लेक्चर 28 ऑफ मैथ सीरीज़ में। सो शुरू करते हैं पहली स्लाइड में, जिसमें के चारों क्वेश्चंस हैं। आप इसको पॉज करके एक बार नोट कर सकते हैं और इनके आंसर्स लिख सकते हैं, एंड देन यू कैन कंपेयर देम विद द आंसर्स कमिंग अहेड। ठीक है, सो स्टार्ट करते हैं GS1 के साथ। GS1 का क्वेश्चन है, इट इज़ सेड दैट द एस्पिरेशन फॉर सेल्फ रूल ऑफ द हिल पीपल इन दार्जिलिंग इज मोर देन अ सेंचुरी ओल्ड। जब हम हिल पीपल इन दार्जिलिंग की बात करते हैं, वी आर टॉकिंग अबाउट गोरखास। ठीक है, एंड एग्जामिन द हिस्टोरिकल बैकग्राउंड ऑफ द डिमांड फॉर क्रिएशन ऑफ गोरखा लैंड। तो हमें हिस्टोरिकल बैकग्राउंड को ट्रेस करना है ऑफ द डिमांड ऑफ गोरखा लैंड। सो लेट्स जस्ट स्टार्ट। So issue of Gorkha land is another colonial legacy that has been challenging for the Indian state to resolve. These Gorkhas, they are present in the northern region of the West Bengal and they demand for a separate state. These are the one, they look like Nepalis, they speak Nepali. So Indians, they those Bengalis, they think that they are not even Indian and hence they are not part of them. And they feel alienated and they demand a separate state. So what is the historical background? So this Gorkha land was given to British India. There was Anglo-Nepal war and under a treaty, Gorkha land was handed to the British India. So they were, so Gorkha land was merged and then it was administered through Bengal, right? And then there was this insensitivity of the Britishers. So what happened in 1907, the Gorkhas, they for the first time made a demand to the Britishers for separate administrative setup. So they gave a memorandum to the Morley Minto Committee in 1907, but obviously nothing came out of it. Then aspirations after independent India. So they said that they had demands even after the India got independent. But before that, you need to know, in 1943, All India Gorkha League, also known as Gorkha League, was formed. So this Gorkha League, that they basically asked the CPI, and then CPI raised this issue in the Constituent Assembly but failed. CPI demanded for a plebiscite so that the people of the Gorkha land can decide whom they want to be a part of. Okay, then this was followed because their demands did not actually were reconciled by the government even after the independence. So there were peaceful protests which were taking place. In 1952, Akhil Bhartiya Gorkha League continued peaceful protests for several decades. And 1952 was also near when elections first took place. And this All India Gorkha League, it won 4 seats and one was won by the CPI. So they continued the peaceful protests. Okay? But obviously, since their demands were not reconciled, so these turned into violent protests. So what happened, 1980 was the year when you have Gorkha National Liberation Front. Okay, so they basically demanded for a separate statehood and they named it Gorkha land. And they were actually involved in these violent protests. So what happened, it led to the insurgency in the region. So the government has to budge and the government actually formed Darjeeling Gorkha Hill Council. So that in 1988, so that the violence was ended and to provide autonomy to the people of these people of Gorkhas. Okay, so 1866-88 were very violent years, so they led to the formation of DGHC. And also 1992, Nepali was added to the Schedule 8. Right, but then these were very much unsatisfactory concessions because obviously autonomy sirf naam ke liye thi. So Gorkha political groups like this Gorkha National Liberation Front, they were actually not happy with this concessions, and again violent protests they started. So violent political bahut main to GNLF hai, but bahut sare chote chote violent groups bhi emerge ho gaye, chote chote political parties bhi ban gayi, par un sab ki demand ek hi thi ki Gorkha land banna chahiye. So failed concessions and state appeasements were there. Ab jo government thi, chahe wo central ho chahe state ho, they were trying to reconcile with such groups. So 2011 mein West Bengal Assembly also created a GTA, Gorkhaland Territorial Administration, so that they could satisfy the needs of these Gorkhas, but it also failed because of the lack of FFCs, or there was this considerable lack of autonomy. Sirf naam ki autonomy thi, na to unke paas funds the, theek hai? FFF starts for funds, functions and functionaries. Na to unke paas funds the, na hi educate functionaries the, or na hi appropriate functions the. So it kind of led to the
फेलियर ऑफ GTA और 2013 में तेलंगाना बना. सो देर वॉज दिस देयर डिमांड वॉज मेट गोरखालैंड डिमांड वॉज नॉट मेट अगेन लेड टू वायलेंट प्रोटेस्ट. ठीक है, और जो लास्ट अभी जो लेटली इसकी जो डिमांड आई है गोरखालैंड में, काफ़ी ज़्यादा जो प्रोटेस्ट बढ़ गए हैं वो इसलिए है क्योंकि बंगाली लैंग्वेज वॉज इम्पोज्ड ऑन स्कूल्स. ठीक है, रीसेंट कंपल्सरी बंगाली इन एवरी स्कूल ऑफ वेस्ट बंगाल मेड देम फील एलियनेटेड विच वॉज एक्चुअली यूज बाय पोलिटिकल पार्टीज इन द रीजन टू क्रिएट पोलिटिकल स्टर. उन्होंने बोला ये तो कल्चरल इम्पेरियलिज्म है. ठीक है, सो इसलिए द वायलेंट प्रोटेस्ट अगेन इरप्टेड. एंड 2017 में GTA के सेकेंड इलेक्शंस भी हुए थे. सो दे ऑल्सो एक्चुअली यूज्ड दिस इलेक्शन मोमेंटम और इलेक्शन टाइम टू एक्चुअली क्रिएट मोर अवेयरनेस अबाउट दिस अबाउट देयर डिमांड्स. So how can we conclude this is that political parties have used this movement to raise support and make political gains. So it is high time that we should actually keep this aside and the government should take a multi-pronged approach like talks, okay, with all the political groups. Economic development in the region should be given a priority and concessions to fulfill the political aspirations of the political groups there. They should not feel that cultural imperialism is being imposed upon them. Okay, so at the same time government also shouldn't create any wrong precedent for anyone who takes on law and order. कि अगर आप violent protest करोगे तो government would budge. तो वो भी ध्यान रखना है and it should actually come down strongly on them. ठीक है, सो नेक्स्ट इज GS2. सो GS2 जो क्वेश्चन है दैट इज़ अबाउट शुड लेटरल एंट्री बी अलाउड इन सिविल सर्विसेज डिस्कस. सो जो PMO है दैट हैज़ इंस्ट्रक्टेड द DOPT टू प्रिपेयर अ प्रपोजल फॉर मिडिल रंग लेटरल एंट्री इन सिविल सर्विसेज. अभी लेटली PMO ने बोला है DOPT को, तो क्या ये डिमांड नहीं है? नहीं, द आइडिया ऑफ लेटरल इंडक्शन इज नॉट न्यू. पहले भी बहुत सारी स्टार्टिंग फ्रॉम द फर्स्ट ARC. ठीक है, बैक इन 1960s फर्स्ट ARC, उसके बाद वी हैड सुरेंद्रनाथ कमेटी, वी हैड होटा कमेटी. ठीक है, एंड देन सेकेंड ARC इन 2005, दे हैव एक्चुअली रिकमेंडेड एन इंस्टीट्यूशनलाइज ट्रांसपेरेंट प्रोसेस फॉर लेटरल एंट्री एट बोथ सेंट्रल एंड स्टेट लेवल्स. सो वट आर द आर्ग्यूमेंट्स इन फेवर? बासवान कमेटी ने बोला है कि बहुत ज़्यादा कमी है, वैकेंसीज है ऑफिसर्स की और लेटरल एंट्रीज को एक तरह से फुलफिल कर सकती हैं वैकेंसीज को. देन द अश्योरेंस ऑफ ए सिक्योर करियर इन सिविल सर्विसेज हैज़ डिस्करेज्ड इनिशिएटिव. उनको लगता है जो हायर पोस्ट हैं वहाँ पे तो उनका करियर सिक्योर है, उसकी अश्योरेंस है, तो एक तरह से इनिशिएटिव कम लेते हैं जो सिविल सर्वेंट्स होते हैं. एंड इट हैज़ ऑल्सो बिकॉज कॉम्पिटिशन नहीं है उस लेवल पे, सो दे टेक वेरी हैज़ डिस्करेज्ड इनिशिएटिव. तो लेटरल सर्विसेज में एंट्री आएगी तो एक तरह से कॉम्पिटिशन बढ़ेगा, एफिशिएंसी बढ़ेगी. ठीक है, then it will also help in bring new ideas from those in the private sector. Varied experiences को लेकर आने में काफ़ी help मिलेगी, क्योंकि एक argument ये दिया जाता है कि जो civil servants से बहुत ही young age में recruit हो जाते हैं और उस age में they are not exposed to the जैसे कहते हैं ना world view, उनका इतना wide नहीं होता है, तो that will actually be taken care of in lateral entries. And it will also act as a motivation to gain specialization by civil servants. Civil servant काफ़ी complacent है, जैसे कि हमने कहा है कि secure और करियर है, सो दे हैव बिकम वेरी कंप्लेसेंट. सो दिस लेटरल एंट्री विल ऑल्सो हेल्प टू एंड दिस कंप्लेसेंसी. बट देर आर काउंटर आर्ग्यूमेंट्स ऑल्सो. काउंटर एक आर्ग्यूमेंट्स ये है कि जो हमारे एक्सपोजर एंड सेंसिटिविटी टू द कंट्रीज कॉम्प्लेक्स सोशो पोलिटिकल मिल्यू एंड टू द नीड्स ऑफ द कॉमन मैन है ना, एंड वाइड स्प्रेड फील्ड एक्सपीरियंस, ठीक है, जो कि सिविल सर्वेंट्स ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम अक्वायर करते हैं, वो प्राइवेट सेक्टर में अवेलेबल नहीं है. ठीक है, बिकॉज दे डू नॉट हैव द सेम विड्थ एंड डेप्थ ऑफ एक्सपोजर टू दिस टाइप ऑफ फील्ड एक्सपीरियंस. तो जो लेटरल एंट्री से सिविल सर्वेंट्स हम रिक्रूट करेंगे वो इतने ज़्यादा सेंसिटिव नहीं होंगे टू द नीड्स ऑफ द कॉमन मैन. Then next, lateral entry only at top level policy making positions may have little impact on the field level implementation. क्योंकि वो कह रहे हैं सिर्फ आप टॉप लेवल पर अगर lateral entry करोगे तो field level implementation में तो ज़्यादा कोई फ़र्क आएगा नहीं, so what's the point of that? ठीक है, next, there might be an issue of conflict of interest when it comes to entrance from the private sector. तो conflict of interest भी काफ़ी real है. Next है हमारे पास lateral entrance. जो lateral एंट्री से लोग आते हैं, दे हैव कंप्लेंट ऑफ हॉस्टिलिटी फ्रॉम द IAS नेटवर्क विच दे बिलीव सेट्स देम अप फॉर द फेलियर.
और एक तरह से द सिस्टम ऑफ दोज ऑलरेडी इन सर्विस सीज लेटरल एंट्रेंट्स एज एडवर्सरीज हु हैव मेड देयर वे इन नॉट थ्रू एन ओपन कॉम्पिटिटिव एग्जाम लाइक दे हैव बट बिकॉज ऑफ द प्रिविलेज एंड कनेक्शंस. ठीक है, उनको ऐसे लगता है कि उनके कनेक्शंस थे तो इसलिए वो आ गए हैं. इट माइट एंड अप लाइक स्पॉइल सिस्टम. स्पॉइल सिस्टम क्या होता है कि जो पॉलिटिशियंस जीत जाते हैं फिर वो अपने ही एक तरह से नेपोटिज्म या फेवरेटिज्म से अपने रिलेटिव्स को ही इन लेटरल एंट्री से सिविल सर्विसेज में लेकर आएंगे तो मेरिट थोड़ा कम हो जाएगा, तो वो स्पॉइल सिस्टम भी बन सकता है. सो वो भी काफ़ी ज़्यादा बड़ा कंसर्न है लेटरल एंट्री को लेकर. ठीक है, सो वी कैन कंक्लूड दैट व्हाई लेटरल एंट्री सर्टेनली अ मेजर स्टेप टुवर्ड्स ओवरहॉलिंग सिविल सर्विसेज, efforts must also put towards decreasing the political interference in transfers and postings to for true change. तो हमें बहुत holistically देखना है कि lateral entry एक छोटा सा एक part है solution का. There are many other aspects which are important for civil service reforms. ठीक है, next is GS3. So why corruption in defense procurement still persist, how it can be addressed. तो एग्जामिन, तो इस क्वेश्चन को एक तरह से अभी ना ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की ग्लोबल डिफेंस एंटी करप्शन इंडेक्स निकालते हैं, वो तो उसमें हैज़ असेस द डिफेंस प्रोक्योरमेंट करप्शन इन इंडिया टू बी हाई. ठीक है, बट ये थोड़ा कॉज ऑफ सेलिब्रेशन इसलिए है क्योंकि हम चाइना का जो है वो वेरी हाई है. सो इट हैज़ एक्चुअली सेट कि चाइना का काफ़ी ज़्यादा है करप्शन प्रोक्योरमेंट में, चाइना पाकिस्तान एट्सेट्रा का काफ़ी ज़्यादा है. सो इट इज़ दे आर सेलिब्रेटिंग दैट, बट एक्चुअली अगर हम देखें तो हमारे देश में भी करप्शन काफ़ी ज़्यादा है डिफेंस प्रोक्योरमेंट में और इतने सारे स्कैम्स हो गए हैं और फिर ये कहा जाता है कि वी हैवेंट लर्नड मच फ्रॉम दो स्कैम्स कि उनको कैसे रोका जाए. सो वाई डज इट स्टिल परसिस्ट, मिडिल मैन ओरिएंटेड बाइंग प्रोसेस है, मिडिल मैन होंगे तो करप्शन आएगा ही. उसके बाद नो श्योरिटी ऑफ पनिशमेंट ऑफ एक्यूज्ड. ठीक है, उनको लगता है कि दे एक तो बहुत सालों से केसेस चलते रहते हैं, कोई श्योरिटी नहीं है. जैसे कि आप बोफोर्स केस या ऑगस्टा वेस्टलैंड केस से पता कर सकते हैं. बोफोर्स केस तो इतना पुराने और आज तक कुछ भी नहीं हुआ है उस केस में, तो श्योरिटी ऑफ पनिशमेंट ऑफ एक्यूज नहीं है. सो पीपल ऑब्वियसली विल इंडल्ज इन करप्शन. Then investigative agencies failure owing to overt and covert political pressure. Then tax havens facilitate the usage of black money as जो payoffs हैं that mostly involves complex deals in offshore tax havens. तो अब क्या है कि टैक्स हेवन पे payoffs वहीं पर होते हैं एंड इट मेक्स इट वेरी डिफिकल्ट फॉर द इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज टू फॉलो द मनी और द मनी ट्रेल्स. ठीक है, बिकॉज जितने भी payoffs हैं वो टैक्स हेवन्स में होते हैं. इट इज़ ऑल्सो वैलिडेटेड बाई द ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के payoffs टैक्स हेवन्स में होते हैं, इसलिए इट बिकम्स डिफिकल्ट फॉर द इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज टू फॉलो द मनी ट्रेल. देन इंटरनेशनल सिक्योरिटी के नाम देख के जो ये डील्स हैं दे आर नॉट ट्रांसपेरेंट. ठीक है, and deals they take a long period of time making manufacturers increase the cost. It also points towards this implicit corruption ki jankar usko delay kiya jata hai jaan ke taki time diya jata hai ki price aur badhta jaye. So it kind of points towards implicit corruption. तो वे फॉरवर्ड क्या है, कैसे हम इसको रोक सकते हैं. डिफेंस प्रोक्योरमेंट प्रोसीजर को स्ट्रेंथन करें और इंटीग्रिटी क्लॉज को इंप्लीमेंट करें ताकि हैवी इनेबलिंग हैवी पेनल्टीज फॉर ब्राइबरी. इंटीग्रिटी क्लॉज क्या है कि जो बिडिंग पार्टी है, ठीक है, जो बिडर है और जो इंस्ट्रक्टिंग पार्टी है, दोनों पार्टीज हैं, वो ये एक तरह से प्रण ले कि हम करप्शन नहीं करेंगे और अगर हम करते हैं तो वी शुड बी चार्ज्ड विद हैवी पेनल्टी. सो दिस शुड बी एक्चुअली बी इम्प्लीमेंटेड. देन इंडिजिनस मैन्युफैक्चरिंग को प्रमोट करना अंडर मेक इन इंडिया. ठीक है, MII में इसको प्रमोट करना. देन अ डेजिग्नेटेड बॉडी विच इज़ रिस्पॉन्सिबल फॉर एथिक्स इन मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस, वी नीड दैट बॉडी. और अगर वो है भी तो इट इज़ नॉट दैट जिसे कहते हैं ना कितनी स्ट्रॉन्ग नहीं है. देन वी नीड टू लीगलाइज द मिडल मैन सो दैट देयर सीक्रेसी कुड बी एंडेड एंड प्रोसेस शुड बी मेड ओपन टू स्क्रूटनी. ये भी बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है. एंड देन रिमूविंग सीक्रेसी क्लॉज सो दैट कैग कुड ऑडिट वेरियस डिफेंस रिलेटेड डील्स. ठीक है, कुछ तो सीक्रेसी क्लॉज की वजह से नहीं हो पाते और जो हो भी पाते हैं वो भी आफ्टर द डील पोस्ट डील ऑडिट होता है जिसके बाद आप ज़्यादा कुछ कर नहीं सकते हैं. ठीक है, सो ऑल दी स्टेप्स शुड बी टेकन टू एंड द करप्शन इन डिफेंस. लास्टली वी हैव GS4. GS4 का क्वेश्चन है व्हाट्स द डिफरेंस बिटवीन एटीट्यूड एंड बिहेवियर एंड एग्जामिन द फंक्शंस ऑफ एटीट्यूड.
So let's see. Attitude is the way we think and feel about a person, a place, an object or an event. And the behavior is expression of self in a certain situation which may or may not be in sync with one's attitude. Agar hum attitude ki baat kare to it is described in ways of three components jisko hum ABC model bhi kehte hain, ABC model of attitude. Isme pehla component hai effective. That involves a person's feelings ya emotions, theek hai, about the attitude object. For example, I am scared of spiders. Behavioral component kya hota hai? The way the attitude we have influences how we act or behave. For example, ki jaise aap spiders ko dekhoge, aapka behavior kya hoga? You will avoid or you will scream. Now, lastly, we have cognitive component, which involves a person's belief or knowledge about an attitude object. क्या कि जो spiders हैं they are dangerous. अब अगर हम बात करें, there is an assumption that the link between attitude and behavior is that of consistency, कि जो आपका attitude है आप उसी की तरह behave भी करोगे, तो consistency है. But that means that we often expect the behavior of a person to be consistent with the attitudes they hold, ताकि हम ये कहें कि attitude और behavior का हमेशा एक तरह से पॉजिटिव रिलेशनशिप रहता है. बट दिस इज़ कॉल्ड द प्रिंसिपल ऑफ कंसिस्टेंसी. बट इसके साथ हमारे पास एक एविडेंस है कि कॉग्निटिव और इफेक्टिव कॉम्पोनेंट्स ऑफ बिहेवियर डू नॉट ऑलवेज मैच ऑफ एटीट्यूड सॉरी डू नॉट ऑलवेज मैच विथ बिहेवियर. ठीक है, ये बेसिकली लापेयर स्टडी हुई थी 1934 में, इसने शो किया था. तो लापेयर स्टडी क्या थी कि एक बेसिकली चाइनीज कपल था, उसको अमेरिका में 1934 में उन्होंने अमेरिका के डिफरेंट होटल्स में लेकर गए थे. तो तब चाइनीज़ के साथ काफ़ी रिजेंटमेंट भी थी अमेरिकन्स, बट उस टाइम और एक तो ये था और दूसरी बात थी कि कोई लॉस नहीं थे, एंटी रेशियल लॉस नहीं थे उस टाइम पे. तो आप अगर उनको देख रहे हैं सो यू कैन एक्चुअली पास देम रेशियल कमेंट्स. ठीक है, तो वो डिफरेंट होटल्स में गए, बट वहाँ पर उन्होंने किसी भी होटल ने उनको सर्व करने से मना नहीं किया. एंड एट द सेम टाइम उन्होंने 6 महीने के बाद उन्होंने उन्हीं होटल्स को एक लेटर भी दी कि विल दे होस्ट चाइनीज कपल. तो बहुत सारे होटल्स का ये आया कि दे विल नॉट होस्ट चाइनीज कपल. तो उन्होंने ये किया कि जो आप एक तरह से डिसोनेंस है बिहेवियर में और एटीट्यूड में, कैसे कि जो एटीट्यूड है वो तो हमेशा एंटी चाइनीज ही रहा, बट जो बिहेवियर है वो पॉजिटिव भी था कि वो उसको सर्व भी करना चाहते थे. ठीक है, सो ये लापेयर स्टडी है, आप इसको प्लीज़ पढ़ लें. नेक्स्ट है हमारे पास फंक्शंस ऑफ एटीट्यूड. सबसे पहले ऑब्जेक्ट अप्रेजल, ये बताता है कि क्या ऑब्जेक्ट बेनिफिशियल है या वो ऑब्जेक्ट हार्मफुल है. नेक्स्ट सोशल एडजस्टमेंट, अडाप्टिव फंक्शन है कि आपका एटीट्यूड वैसा हो जाएगा जो कि एक्सेप्टेबल है सोसाइटी में, एंड इट विल हेल्प यू टू एडजस्ट सोशली. नेक्स्ट है इट एक्चुअली ऑल्सो सर्व्स ईगो डिफेंसिव फंक्शन, दैट इज डिफेंडिंग सेल्फ अगेंस्ट इनर कॉन्फ्लिक्ट्स. ठीक है, इसमें ईगो डिफेंसिव फंक्शन में आप ये भी बोल सकते हैं कि जैसे आपका यूपीएससी क्लियर नहीं हुआ तो आप ये बोल सकते हो कि यूपीएससी की तो पोस्ट ही ख़राब है, करप्ट लोग भरे हुए हैं और ऑल दैट. आप एक तरह से अपनी इनर कॉन्फ्लिक्ट से खुद को रिजॉल्व कर लेते हैं. देन नॉलेज फंक्शन, एक तरह से एटीट्यूड हेल्प करता है ऑर्गेनाइज करने में इन्फॉर्मेशन को, एक्सपीरियंसेस को. कैसे, जैसे आपको अगर आपका नेगेटिव एटीट्यूड है टूवर्ड्स अल्कोहल या अल्कोहलिक्स, तो आपको लगेगा कि जो अल्कोहलिक काम कर रहा है वो हमेशा ही गलत है, तो उनके काम की तरफ भी आपका नेगेटिव एटीट्यूड जाएगा. देन यूटिलिटी, आपको पता है कि अगर मैं ये एटीट्यूड रखूंगा तो मेरे रिवॉर्ड्स मैक्सिमाइज हो जाएंगे और कॉस्ट और पनिशमेंट मिनिमाइज हो जाएगी. देन वैल्यू एक्सप्रेशन, दीज शो हु वी आर एंड वॉट वी स्टैंड फॉर. जैसे अगर आपका नेगेटिव एटीट्यूड है टूवर्ड्स होमोसेक्सुअल, क्योंकि आपके रिलीजन भी फॉर्मेट करता है, तो एक तरह से रिलीजन से आप अपनी वैल्यूज डिराइव करते हैं और एटीट्यूड उससे एक्सप्रेस, आपका एटीट्यूड उसको एक्सप्रेस करने में हेल्प कर रहा है. नेक्स्ट इंडिविजुअल डिफरेंसेस, क्योंकि जो डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स हैं डिफरेंट लोग उसको डिफरेंट एटीट्यूड से देखते हैं, तो इंडिविजुअल डिफरेंसेस भी एक तरह से फंक्शन है बिकॉज ऑफ योर एटीट्यूड. ठीक है, सो दे हेल्प अस इन कोपिंग विद हार्श रियलिटीज ऑफ लाइफ. तो हम ये कह सकते हैं कि जितने भी रिफॉर्म मूवमेंट्स हैं वो भी इसलिए हैं क्योंकि वो बेसिकली क्या टारगेट करते हैं, एटीट्यूड change. So with so much value and importance attached to attitude, it should be carefully developed and preserved. Theek hai? So that's all. Thank you so much.